पहले दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल असे मॉनिटर पर। अगर दोस्तों आपको फेसबुक के अंदर कोई रील देखने में या कोई दोस्तों वीडियो देखने में उसका दोस्तों साउंड नहीं आ रहा है, आपको इस तरीके का प्रॉब्लम दिख रहा है, दिस रील हैज नो साउंड एंड नीचे आपको बता रहा है ऑडियो में बिकम अनअवेलेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट चेंज और अदर इशू। इस तरह का अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो इस वीडियो को फुल वॉच करना है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा इसका सॉल्यूशन क्या है एंड ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है, तो आपको वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा दोस्तों। एंड चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। जो आपको यानी कि रील का या वीडियो का साउंड नहीं आ रहा है, उसका म्यूजिक साउंड नहीं आ रहा है, तो दोस्तों ये प्रॉब्लम आपको मैं बताऊंगा इसका सॉल्यूशन। तो पहले बता दो दोस्तों इसका दो रीजन से ये प्रॉब्लम आ रहा है। एक हो गया दोस्तों इसका कुछ ग्लिच फेसबुक के अंदर आ जाता है तो अब भाई ये प्रॉब्लम आ रहा है, नहीं तो दोस्तों कभी कभी क्या हो जाता है इसके अंदर कुछ यानी कि ग्लिच बग ये हो गया पहला। एंड सेकंड आपका हो गया इसका राइट के बारे में। तो पहले बता दूं, जैसे मैं आपको यहाँ से बैक ले जाकर फेसबुक में दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं सभी फेसबुक वीडियो का मुझे साउंड यहाँ पर आ रहा है, लेकिन कुछ वीडियो में अगर आपको नहीं आ रहा है दोस्तों तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले इसका क्या होगा, अगर आपको सर्वर प्रॉब्लम रहेगा तो आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन है इसको ओपन करना होगा। जैसे प्ले स्टोर को ओपन करोगे, ओपन करने के बाद आपको सर्च बार में सर्च करना होगा फेसबुक। इस तरह से आप फेसबुक सर्च कर लीजिएगा। अगर दोस्तों आपका फेसबुक एप्लीकेशन अपडेट आया है अपने मोबाइल फोन पर तो इसको पहले अपडेट कर लीजिएगा, फेसबुक का प्ले स्टोर से अपडेट कर लीजिएगा दोस्तों। ये हो गया पहला काम। एंड आपको दोस्तों सेकेंड जो आपको काम करना पड़ेगा उसके लिए यहाँ पर आपको करना पड़ेगा दोस्तों, आपको अपना मोबाइल का जो सेटिंग एप्लीकेशन है इसको ओपन करना होगा। जैसे अगर आप सेटिंग को ओपन कर लेते हो इस तरीके से, सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों आपका सेटिंग इस तरीके से ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक जगह एक ऑप्शन दिख जाएगा, मैं आपको दिखा देता हूँ एप्स या ऐप मैनेजमेंट। तो एप्स या ऐप मैनेजमेंट में क्लिक करने है तो आपका मोबाइल पर जितने भी ऐप है सभी ऐप आपको शो हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको फेसबुक जहाँ पर है उसका ऊपर आपको क्लिक कर लेना होगा। उसके बाद इसका स्टोरेज में क्लिक करके फेसबुक का क्लियर कैचे आपको कर लेना होगा। यानी अगर आपको दोस्तों फेसबुक का पासवर्ड पता है तो यहाँ पर आप क्लियर डाटा कर सकते हो। पासवर्ड पता नहीं है तो क्लियर डाटा मत कीजिए, उसका इसको फोर्स स्टॉप करके बैक कर लीजिएगा। एंड फेसबुक ओपन करोगे तो आपका उस जो भी रील देखो उसमें आपका दोस्तों म्यूजिक आना चालू हो जाएगा। जो भी आपका साउंड आ रहा है तो उसका साउंड आएगा। अगर मान के चलो नहीं आ रहा है फिर भी ये वाला प्रॉब्लम दिख रहा है तो आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, यहाँ पर अगर आप करोगे नीचे बता रहे ऑडियो में बिकम अनअवेलेबल, यानी कि इसका जो ऑडियो है वो भी अनअवेलेबल है बिकॉज इसका कारण है म्यूजिक राइट चेंज। यानी कि कोई भी म्यूजिक अगर फेसबुक के अंदर आप अगर ऐड करते हो कोई भी वीडियो में तो उसका दोस्तों एक राइट होता है। जैसे फेसबुक टीम कोई भी अगर म्यूजिक उसका यानी कि फेसबुक के अंदर डाला है, कोई भी अगर इसको यूज करे उसका दोस्तों राइट होता है। जैसे कोई 5 साल का ले देता है कि इस सॉन्ग को अभी 5 साल तक चलाओ, उसके हिसाब से वो लोग पैसा लेता है। एंड उसमें क्या हो जाता है दोस्तों, वो 5 साल बाद अगर उससे फिर संबंध हट जाता है तो उसके बाद वो म्यूजिक हटा देता है, तो वो म्यूजिक आपसे हट जाएगा। तो इसके कारण भी हो सकता है, जैसे म्यूजिक राइट के कारण ये हुआ है तो म्यूजिक आपको क्या करना पड़ेगा, ये नहीं आएगा इसका साउंड दोस्तों, इसका म्यूजिक राइट हट गया है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम नहीं है, ये सॉल्यूशन मैं आपको बता दिया हूँ। एंड वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। प्रॉब्लम सॉल्व हो या नहीं कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।